अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दिया करें। जज़ाकिल्लाहु खैरा। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कभी कभी आपके घुटनों में कड़कड़ चटक की आवाज क्यों आती है। Why your knees crack and pop sometimes। आप सब लोगों ने जिंदगी में कभी ना कभी तो यह तजुर्बा किया होगा कि जब आप खड़े होते हैं, चलते हैं या नीचे झुकते हैं तो आपके जोड़ से कुछ ऐसा शोर होता है जो फटने और कड़कड़ की तरह की आवाज सुनाता है। इन आवाजों की वजह क्या है और क्या अलार्म की कोई वजह है? वेबएमडी के एक डॉक्टर का कहना है कि बहुत सारे जोड़ टूट जाते हैं और घुटने टूटने के लिए वाकई एक आम जोड़ हैं। अक्सर लोगों के घुटने ऐसे होते हैं जो इस वक्त फट जाते हैं जब वो नीचे बैठते हैं या मुकम्मल हरकत से गुजरते हैं। आमतौर पर क्रैकिंग या पॉपिंग के बारे में फिक्र नहीं करते जब ये दर्द या सूजन से मुंसलिक नहीं है। आपके घुटने क्यों शोर कर रहे हैं? उम्र बढ़ने का मतलब है हमारी कार्टिलेज, हमारी हड्डियों को जोड़ने वाले टिश्यू खराब हो जाते हैं, जिसकी वजह से सतहें नाहमवार होती हैं। जब ये खुरदरी जगहें आपस में रगड़ती हैं तो इससे क्रैकिंग या पॉपिंग की आवाज आती है। मजीद बना लेगामेंट हड्डियों के दरमियान जोड़ने वाले टिश्यू हरकत के दौरान सख्त हो सकते हैं, जिसके नतीजे में मुश्तरका शोर होता है। जब घुटने का टूटना एक मसला हो सकता है, जब दर्द और सूजन हो तो ये एक बहुत बड़ा मसला है और ये इशारा कर सकता है। ये घुटने में पसीने का एहसास या कड़कती आवाज घुटनों के पीछे ऑस्टियोआर्थराइटिस की अलामत है। ये हालत बुनियादी तौर पर पैटिलोफेमोरल की वजह से होती है, जहां घुटने का कैप सीधा ऊपर नीचे नहीं होता जैसा कि होना चाहिए। कार्टिलेज की चोट या पहनना हड्डियों के टुकड़े जो हड्डियों के कार्टिलेज को पहचानने वाले नुकसान की वजह से टूट जाते हैं और जोड़ में फंस जाते हैं। इनके नतीजे में सूजन या पकड़ हो सकती है। मजीद बना गठिया आपके घुटनों को खराब करने या पतली पहनने का सबब बन सकता है। सबसे ज्यादा आम किस्म ऑस्टियोआर्थराइटिस हरकत करते वक्त दर्द और पीसने का एहसास पैदा करती है। मेनिस्कस के आंसू, ये चोटें अक्सर अचानक घूमने वाली हरकत या खेलों से मुतल्लिक हादसात की वजह से होती है। खींची हुई सी की शक्ल वाली डिस्क वजन को यकसा तौर पर तकसीम करती है, सदमे को जज़ब करती है और घुटने को कुशन करती है। मेनिस्कस की उम्र के साथ फटने का ज्यादा खतरा है, जिससे नुकसान का खतरा बढ़ जाता है।